गांव में माधव सीमा टूटी झोपड़ी में रहते हैं। बारिश हो रही है, छत जगह जगह से टपक रही है। आप तो जानते ही हैं जी, बारिश का मौसम आ गया है, जगह जगह से हमारी छत टपक रही है। अभी तो बारिश शुरू ही हुई है, अगर ज्यादा बारिश हुई तो पूरी छत ही ढह जाएगी। अब मैं क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा। तुम सही कह रही हो सीमा, पर अभी हाथ में पैसा भी तो नहीं है। महाजन के यहाँ भी काम अच्छा नहीं चल रहा, कमाई बहुत कम हो गई है। छत बनवाने के लिए बांस और फूस चाहिए, वो भी बाजार से खरीदना पड़ेगा और खरीदने के लिए पैसे चाहिए। तो अब क्या होगा जी? अगर छत गिर गई तो हम दोनों कहाँ सिर छुपाएंगे? बारिश में तो एक एक बूंद भारी पड़ जाती है और घर में सामान भी तो भीग जाएगा। घबराओ मत सीमा, मैं कल सुबह ही महाजन के पास जाऊंगा। शायद वो थोड़ा ज्यादा पैसा दे दे तो हम छत की मरम्मत करवा लेंगे। इतना बुरा वक्त भी हमेशा नहीं रहेगा, भगवान पर भरोसा रखो। ठीक है जी, पर संभल कर बात करना। आजकल महाजन का मिजाज भी कुछ ठीक नहीं लगता, ना जाने कब क्या कह दे। फिर भी कोशिश तो करनी ही पड़ेगी और कोई चारा भी नहीं है। तुम फिक्र मत करो, मैं देख लूंगा। अभी तो सो जाओ, सुबह जल्दी उठकर निकलना है, वरना देर हो जाएगी और महाजन नाराज हो जाएगा। अगली सुबह माधव जल्दी उठकर महाजन के घर की ओर चल पड़ता है। महाजन जी, राम राम। आज जरा एक जरूरी बात करनी थी आपसे, अगर थोड़ा वक्त हो तो। राम राम माधव, बोलो क्या बात है? इतनी सुबह सुबह चेहरा उतरा हुआ क्यों है? कोई परेशानी है क्या? महाजन जी, बारिश शुरू हो गई है और मेरी झोपड़ी की छत जगह जगह से टपक रही है। अगर आज थोड़ा ज्यादा पैसा मिल जाए तो छत की मरम्मत करवा लूं, नहीं तो इस बारिश में पूरी छत ही गिर जाएगी और घर बर्बाद हो जाएगा। अरे माधव, तुम्हारी हालत मैं समझता हूँ, पर सच बताऊँ तो इस बार बारिश की वजह से मेरा भी काम धंधा मंदा पड़ गया है। खेतों में पानी भर गया है, मजदूरी का काम भी लगभग रुक गया है। फिर भी आज जितना काम करोगे उसका पूरा हिसाब कर दूंगा और थोड़ा ज्यादा भी दे दूंगा, जितना मुझसे बन पड़ेगा। बहुत एहसान होगा महाजन जी, मैं आज दिन भर पूरी मेहनत से काम करूंगा, आप चिंता मत कीजिए। माधव दिन भर मेहनत करता है, शाम को महाजन बुलाता है। माधव, ये लो आज की मजदूरी, थोड़ा ज्यादा ही दिया है, रख लो, इससे तुम्हारी छत का कुछ इंतजाम हो जाएगा। पर एक बात सुन लो, कल से काम पर मत आना। क्यों महाजन जी, मैंने कोई गलती कर दी क्या? अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो बता दीजिए, मैं सुधार लूंगा। नहीं भाई, तुम्हारी गलती की बात नहीं है, तुमने हमेशा ईमानदारी से काम किया है। बारिश की वजह से अब खेत में कोई काम बचा ही नहीं, और सच कहूँ तो मैं भी अपने परिवार के पास शहर लौट रहा हूँ। जब तक बारिश का मौसम नहीं निकल जाता, यहाँ कामकाज ठप्प ही रहेगा। ये तो बहुत बुरी खबर है महाजन जी, अब मैं कहाँ जाऊँ, कैसे अपना घर चलाऊँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। मुझे भी बुरा लग रहा है माधव, पर मेरे हाथ में भी कुछ नहीं है। मौसम के आगे किसकी चलती है? तुम आसपास के गांवों में देख लो, शायद कहीं और कुछ काम मिल जाए। भगवान भला करेगा, हिम्मत मत हारना माधव। ठीक है महाजन जी, आप भी अपने परिवार का ख्याल रखिएगा, शहर पहुंचकर आराम से रहिएगा। मैं चलता हूँ अब। उदास मन से माधव घर लौटता है। सीमा इंतजार करती मिलती है। आज का दिन कैसा रहा? महाजन ने आज कुछ ज्यादा पैसा दिया ना, जैसा आपने कहा था? हाँ सीमा, आज ज्यादा पैसा तो दिया, पर एक बुरी बात भी हो गई। तुम सुनकर परेशान हो जाओगी। इतने परेशान क्यों लग रहे हो? साफ साफ बताइए ना, दिल घबरा रहा है मेरा। महाजन ने कल से काम पर आने को मना कर दिया सीमा। बारिश की वजह से खेत का सारा काम बंद हो गया है और वो खुद भी अपने परिवार के पास शहर जा रहा है। ये तो बहुत बुरा हुआ जी, अब हम क्या करेंगे? घर में अनाज भी बस 2-4 दिन का बचा है और ऊपर से छत का भी यही हाल है। समझ नहीं आ रहा कैसे गुजारा होगा। मुझे भी अभी समझ नहीं आ रहा सीमा, पर घबराने से कुछ नहीं होगा। कल सुबह मैं आसपास के गांवों में काम ढूंढने निकलूंगा। भगवान पर भरोसा रखो, कुछ ना कुछ रास्ता जरूर निकलेगा, हिम्मत मत हारो। ठीक है जी, जैसा आप कहे, पर संभल कर जाना, ज्यादा दूर मत जाना और अंधेरा होने से पहले लौट आना। चिंता मत करो सीमा, अब खाना खाकर सो जाओ, कल जल्दी निकलना है, रात ज्यादा हो गई है। अगले दिन माधव गांव-गांव काम ढूंढता है, पर
पर हर जगह वही जवाब मिलता है। भाई साहब, कोई काम हो तो बता दीजिए, मजदूरी की बहुत जरूरत है, कुछ भी काम चलेगा। भाई माधव, इस मौसम में हमारे पास भी कोई काम नहीं है। खेत पानी से भरे पड़े हैं, हम खुद परेशान हैं। किसी और गांव में जाकर देख लो, शायद वहाँ कुछ मिल जाए। ठीक है भाई, कोशिश करता हूँ। अगर कभी कुछ काम निकले तो मुझे जरूर बता देना, मैं तुरंत आ जाऊंगा। शाम हो गई लेकिन उसे कुछ काम नहीं मिला। माधव को घर लौटते वक्त रास्ते में एक बूढ़ा बाबा मिलता है। बेटा, इतना उदास होकर अकेले कहाँ जा रहे हो? चेहरे पर तो बड़ी चिंता झलक रही है, कोई बात है क्या? काका, क्या बताऊं, मेरा बहुत बुरा हाल है। घर में अनाज नहीं है, ऊपर से छत भी जगह जगह से टपक रही है। बारिश का मौसम अभी शुरू ही हुआ है। अगर छत ठीक नहीं करवाई तो इसी बारिश में मेरी छत गिर जाएगी। दिन भर काम ढूंढता रहा पर कहीं कुछ नहीं मिला काका। हे भगवान, बड़ी मुश्किल घड़ी है बेटा। सुनो, मेरे पास तुम्हारे लिए एक छोटा सा काम है। ये देखो मेरा बोरा, इसे मेरे घर तक पहुंचा दो। मेरे पास देने के लिए ज्यादा पैसे तो नहीं है, पर हाँ, मैं तुम्हें कुछ चावल और थोड़ी ताज़ी सब्जी जरूर दे दूंगा। इतना कर सकता हूँ। ठीक है काका, कोई बात नहीं, पैसे की चिंता मत कीजिए। आप बस रास्ता दिखाइए, मैं ये बोरा आपके घर तक पहुंचा देता हूँ। इसमें कैसी शर्म। माधव बोरा पहुंचाता है। बाबा खुश होकर चावल सब्जी देता है। बेटा, तुमने आज मेरी बहुत मदद कर दी, वरना मैं अकेला ये बोरा नहीं उठा पाता। ये चावल और सब्जी रख लो, इससे आज रात तुम्हारे घर का चूल्हा जल जाएगा। भगवान तुम्हारा भला करेगा बेटा, हिम्मत मत हारना, अच्छे दिन जरूर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद काका, आपने ठीक वक्त पर मेरी मदद कर दी। मैं ये एहसान नहीं भूलूंगा। अच्छा काका, अब मैं चलता हूँ, अंधेरा होने से पहले घर पहुँचना है। सीमा इंतजार कर रही होगी। माधव घर लौटता है। सीमा दरवाजे पर इंतजार कर रही होती है। आ गए जी, आज काम मिला क्या? दिन भर कहाँ भटकते रहे, बड़ी देर लगा दी आपने आज तो। नहीं सीमा, काम तो कहीं नहीं मिला। पूरे दिन इस गांव से उस गांव भटकता रहा, पर हर जगह यही सुनने को मिला कि बारिश की वजह से काम बंद है। कोई मजदूर नहीं रख रहा, लेकिन हाँ, रास्ते में एक बूढ़े बाबा मिले सीमा। उनका एक भारी बोरा उनके घर तक पहुंचाया तो बदले में उन्होंने खुश होकर ये चावल और सब्जी दे दी। आज बहुत थक गया हूँ, बस जल्दी से कुछ बनाकर खिला दो। ठीक है जी, मैं अभी बनाती हूँ। आप बैठिए और थोड़ा आराम कीजिए, ज्यादा मेहनत कर ली आपने आज। सीमा माधव के लिए दाल चावल पकाती है, फिर दोनों खाना खाकर सो जाते हैं। आसमान में काली बादल छा जाती है और अगली सुबह मूसलाधार बारिश होने लगती है। तेज बारिश के कारण झोपड़ी के दरारों में जगह जगह पानी भर जाता है और घर का छत ढह जाता है। हे भगवान, माधव जी जल्दी उठिए, देखिए हमारी छत गिर गई, सारा घर पानी से भर गया है। अब हम यहाँ कैसे रहेंगे? सीमा, घबराओ मत, जल्दी से जो भी सामान बच सके समेट लो। हमें अभी के अभी यहाँ से निकलना होगा, नहीं तो बाकी सामान भी पानी में बह जाएगा। पर जाएं तो कहाँ जाएं जी? इस मूसलाधार बारिश में तो कोई हमें आसरा भी नहीं देगा, कहाँ सिर छुपाएं? चलो जंगल की तरफ चलते हैं सीमा, शायद वहाँ कोई घना पेड़ या कोई जगह मिल जाए जहाँ थोड़ी देर के लिए बारिश से बच सके। हिम्मत रखो सीमा, भगवान कोई ना कोई रास्ता जरूर दिखाएगा। मेरा हाथ पकड़े रहो। दोनों जंगल की ओर निकलते हैं। नदी किनारे कच्छू का बड़ा पौधा दिखता है, जिसके पत्ते छत जैसे बड़े हैं। माधव जी देखिए तो वहाँ, ये पत्ते कितने बड़े बड़े हैं और इनके नीचे तो बिल्कुल भी पानी नहीं टपक रहा। चलिए वहीं चलते हैं जल्दी से। सच में सीमा, ये कच्चू के पत्ते तो हमें बारिश से पूरी तरह बचा सकते हैं। चलो जल्दी से यहीं इसके नीचे थोड़ी देर के लिए रुक जाते हैं, बहुत भीग गए हैं हम दोनों। पत्तों के नीचे खड़े होते ही राहत मिलती है, एक बूंद भी अंदर नहीं आती। वाकई जी, यहाँ तो एकदम सूखा है, एक बूंद भी अंदर नहीं आ रही। भगवान ने जैसे हमारे लिए ही ये जगह भेजी हो। इतनी बड़ी मुसीबत में भी ये सहारा मिल गया। सीमा, मेरे मन में एक विचार आया है, जरा सुनो। क्यों ना हम इन्हीं कच्चू के बड़े पत्तों से अपने लिए एक छोटा सा घर बना लें। जब तक बारिश का मौसम है यहीं रह लेंगे, फिर धीरे धीरे आगे का कुछ और सोचेंगे। हाँ जी, ये तो बहुत अच्छा विचार है। कम से कम अभी सिर छुपाने की जगह तो हो जाएगी। चलिए देर मत कीजिए, मिलकर जल्दी से बनाते हैं, अंधेरा होने वाला है। दोनों मिलकर पत्तों टहनियों से छोटी झोपड़ी बना लेते हैं। देखो सीमा, हमारा नया घर तैयार हो गया।
छोटा जरूर है, पर बारिश से पूरी तरह बचाता है। अब हमें कोई डर नहीं। हाँ जी, और सबसे अच्छी बात ये है कि ये हमारी अपनी मेहनत से बना है, किसी की दया से नहीं। अब कम से कम आज रात चैन की नींद तो आएगी। सीमा रहने के लिए घर तो मिल गया, लेकिन हम लोग भूखे तो नहीं रह सकते। हमारे पास तो खाने के लिए एक अनाज का दाना तक नहीं है। अब हम लोग क्या करें? दोनों पति पत्नी आपस में बात कर ही रही थी कि तभी सीमा का नजर कच्चू के पेड़ के नीचे फला सब्जी पर जाता है। अजी लीजिए, इसका भी इंतजाम हो गया, भगवान ने तो आपकी सुन ली। ये देखिए कच्चू के पेड़ के नीचे कितना कच्चू का सब्जी उगा है। दोनों पति पत्नी कच्चू का सब्जी बना के खाने लगा और बारिश में कच्चू से बना घर में रहने लगा। दिन बीतते हैं, माधव कच्चू बेचने लगता है। सीमा माधव के लिए कच्चू का सब्जी बनाती है। आज बाजार में कच्चू की बहुत अच्छी कीमत मिली। लोग बड़े चाव से खरीद रहे थे। धीरे धीरे अब हालात सुधरते हुए नजर आ रहे हैं। मुझे अब उम्मीद बंधने लगी है। ये सुनकर बहुत खुशी हुई जी। देखिए ना, जब सारे रास्ते बंद लग रहे थे, तब भगवान ने कच्चू के इसी पेड़ के जरिए हमारे लिए नया रास्ता खोल दिया। इसी में हमें रोजी रोटी भी मिल गई और घर भी। सच कहा तुमने सीमा। मुश्किल वक्त में भी अगर हिम्मत ना हारे तो भगवान कोई ना कोई सहारा जरूर भेज देता है। आज हमारे पास सिर छुपाने की छत भी है और रोजी रोटी का जरिया भी। अब और क्या चाहिए हमें? बस अब यही दुआ है जी कि हम दोनों हमेशा ऐसे ही मिलकर मेहनत करते हुए प्यार से खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताते रहे। यही सबसे बड़ी दौलत है। जरूर सीमा, अब कोई मुश्किल हमें डरा नहीं सकती, क्योंकि हम दोनों साथ हैं और साथ रहकर हम हर तूफान का सामना कर लेंगे। और जी, अब से हर साल बारिश आने से पहले ही हम अपनी छत मजबूत करवा लिया करेंगे, ताकि दोबारा ऐसी मुसीबत ना झेलनी पड़े। इस बार के अनुभव ने हमें बहुत कुछ सिखा दिया है। बिल्कुल सही कहा सीमा। और साथ ही थोड़ी थोड़ी बचत भी करते चलेंगे, ताकि आगे कभी बुरा वक्त आए तो हमें किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। अपनी मेहनत ही अब हमारा सबसे बड़ा सहारा है। हाँ जी, और साथ ही उस बूढ़े काका का भी एहसान कभी नहीं भूलेंगे, जिन्होंने सही वक्त पर हमारी मदद की थी। कभी मौका मिला तो उनके गांव जाकर जरूर मिलाएंगे। बिल्कुल सीमा, नेकी करने वाले लोग भगवान का ही रूप होते हैं। चलो अब देर हो रही है। आज बाजार से लौटकर बहुत भूख लगी है, कुछ खाना बना दो। अभी लाती हूँ जी, आप तब तक थोड़ा आराम कर लीजिए। आज आपने बहुत मेहनत की है बाजार में। इस तरह दोनों कच्चू के पत्तों से बने घर में खुशी खुशी रहने लगते हैं।